नमस्कार, स्वदेशी उपचार में आपका स्वागत है। आज हम जानते हैं खांसी, सर्दी, जुकाम, इसको ठीक कैसे करें। खांसी, सर्दी, जुकाम और एलर्जी ये सब एक ही प्रकार की बीमारियां हैं। हालांकि यह कोई गंभीर बीमारी नहीं है, लेकिन यह देखा जाता है कि इस बीमारी में दवाइयों का असर भी कम होता है। इसके लिए सबसे अच्छा होता है घरेलू उपचार। मित्रों, आज मैं बताने जा रहा हूं एक ऐसा देसी नुस्खा जिसका 2 से 3 बार प्रयोग करेंगे, जिससे खांसी, जुकाम, सर्दी सभी गायब हो जाएंगे। आइए जानते हैं। लहसुन और सरसों का तेल। सबसे पहले लहसुन को लेंगे, उसकी कलियों को छील लेंगे और थोड़ा सा सरसों का तेल लेंगे। फिर किसी कटोरी में आग पर तेल को गर्म करें, उसमें लहसुन को छील के डाल दें, जिस प्रकार वीडियो में मैं दिखा रहा हूं। इस प्रकार से करें। लहसुन को तब तक गर्म करें जब तक कि वह लाल ना हो जाए। इस प्रकार से जब लाल हो जाए लहसुन, उसे उतार लीजिए। देखिए, ऐसा लाल होना चाहिए। फिर किसी दूसरे कटोरे में रख लें। रखने के बाद उसे थोड़ा ठंडा होने दें ताकि आप जले ना। फिर इसकी कलियों को खा लें। खाने के बाद जो बाकी तेल बचेगा उसे पी लें। ऐसा यदि आप 3 बार करेंगे तो आपको किसी भी प्रकार की यदि खांसी होगी, सर्दी जुकाम होगा, वह ठीक हो जाएगा। यह एक रामबाण नुस्खा है, इसे अपनाएं और स्वस्थ रहें। धन्यवाद। ऐसे ही जानकारी के लिए हमारे चैनल स्वदेशी उपचार को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें।